क्या आप मुझे बता सकते हो कि ऐसा कौन सा जानवर है जो अंडे भी देता है और दूध भी? कुछ ज्ञानी लोगों का कहना है कि ऐसा कोई जानवर नहीं है, लेकिन ऐसा जानवर है, और एक नहीं है बल्कि एक से ज्यादा है। लेकिन आज हम सिर्फ एक की बात करेंगे, जो है बत्तख जैसे मुंह वाला प्लेटिपस। ये एक ऐसा स्तनधारी है जो अंडे देता है और अंडे से बाहर आने के बाद अपने बच्चों को दूध भी पिलाता है। लेकिन उससे भी कमाल की बात ये है कि ये निप्पल से दूध नहीं पिलाता, क्योंकि इसके निप्पल ही नहीं होते, बल्कि इसके पेट पर मेमोरी ग्लैंड्स की नालियों से दूध रिस कर आता है और खाल की दरारों में जमा हो जाता है या फिर पेट के बालों में जमा हो जाता है, और यहीं से बच्चे प्यार से चूस